दोस्तों, जब एसी कूलिंग नहीं कर रहा होता तब हम आउटडोर यूनिट को देखते हैं तो आउटडोर यूनिट की फैन चलता है। तब हमें लगता है यार एसी पूरी चल रही है लेकिन कूलिंग नहीं कर पा रहा। तो दोस्तों, इस तरह में कई बार एसी के अंदर जो लगी कंप्रेसर है, कंप्रेसर नहीं चलता लेकिन आउटडोर यूनिट की फैन चलता है। ऐसे में हम कंफ्यूजन में रहते हैं कि आउटडोर यूनिट पूरी वर्किंग कर रही है लेकिन एसी ठंडा नहीं कर पा रहा। तो दोस्तों, क्या होता है, आउटडोर यूनिट के अंदर जो लगी कंप्रेसर है वो एक अजीब सी आवाज़ करती है, थोड़ी गुनगुनाने की, और थोड़ी देर गुनगुनाता है फिर बंद हो जाता है, फिर थोड़ी देर रुक कर फिर थोड़ी सी स्टार्ट होने वाली जैसी हल्की सी आवाज़ आती है, फिर बंद हो जाता है। तो ऐसे प्रॉब्लम को कैसे आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इसी के बारे में देखेंगे। मैं राजेश वर्मा, आप देख रहे हैं रिया होम सर्विस यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, हम इसी के बारे में आज की इस वीडियो में बात करते हैं। क्या होता है, जो कंप्रेसर है एसी की वो थोड़ी देर स्टार्ट होने जैसा करे, फिर बंद हो जाए, फिर थोड़ी देर रुककर फिर थोड़ी देर स्टार्ट होने जैसा करे। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स होती है वो सीधे सीधे कंप्रेसर के ऊपर लगी जो कैपेसिटर है उसकी कमज़ोर होने के कारण से होती है। बहुत अधिक कम चांस होता है कि जो कंप्रेसर है वो ख़राब हो जाए, लेकिन सबसे अधिक जो होती है इसकी कैपेसिटर ही ख़राब होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कैपेसिटर को कैसे चेंज कर सकते हैं और इस तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। कैपेसिटर हम नया मार्केट से लेकर आते हैं तो पुरानी वाली कैपेसिटर यहाँ पर देख सकते हैं, ये है, लिखी है इसमें 40 की। दोस्तों 40 से 45 तक भी चल सकता है। ये 40 की कैपेसिटर है तो हमें 40 नहीं मिला तो 45 भी इसमें हम लगा सकते हैं, बिल्कुल बराबर वर्किंग करेगा। तो दोस्तों चलिए इसकी वायरिंग को कैसे चेंज करेंगे। यहाँ पर देखिए, ये पुरानी वाली कैपेसिटर है, इसमें 2 पॉइंट्स निकले हुए हैं और हम जो कैपेसिटर लेकर आए हैं मार्केट से उसमें 3 पॉइंट है। तो इसकी वायरिंग को हमें कैसे करनी है तो देखते हैं। यहाँ पे देखिए, ये जो इस कैपेसिटर में जहाँ पर C लिखा है वो कॉमन है, तो हमें सीधे इसकी वायर को उठाकर इस कैपेसिटर को देखते हैं कि इसमें C कहाँ पर लिखा है। तो ये देखिए, यहाँ पे इसमें C लिखा है, तो ये कॉमन वायर है। इसकी वायर को सीधे सीधे उठाकर हम इस कैपेसिटर में कनेक्ट करते हैं। ये देखिए, ये इस तरह से हम दोनों वायर को कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो कैपेसिटर में C पॉइंट बनी हुई है उसमें हमने यहाँ पे दोनों वायर को आपस में कनेक्ट कर रखा। अब इस कैपेसिटर की सेकेंड जो वायर है उसे सेम यहाँ से निकाल कर हमें इस कैपेसिटर की तो ये वाली पॉइंट पे फिट कर देनी है। दोस्तों, यहाँ पे कैपेसिटर में जिसमें C लिखा है उसमें हमने दोनों वायर को कनेक्ट किया है और यहाँ पर हम जिस पर फैन लिखा हुआ है वो वाली पॉइंट को बिल्कुल खाली छोड़ दिए हैं और यहाँ पे तीसरी पॉइंट पे हमने इसकी एक वायर को कनेक्ट कर रखा है। दोस्तों, इसमें आउटडोर यूनिट में फ़ैन के लिए एक अलग से कैपेसिटर लगा हुआ है, ये देख सकते हैं, अलग से 2.5 की कैपेसिटर इसमें लगा हुआ है। इसलिए जो पुरानी वाली कैपेसिटर थी उसमें से 2 पॉइंट्स निकला हुआ था, इसलिए हमने इसकी 2 पॉइंट्स की वायर को इस कैपेसिटर में स्टार्ट हो जाएगा। ये वीडियो मेरी अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, आपके काम आए तो इसे आगे शेयर करना। हम फिर मिलेंगे इसी तरह की नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।